आएंगे। इसमें बैरिंग नहीं आता है, इसमें हब आता है, तो हब पूरा चेंज करते हैं। मैं मारुति का जेन्युइन हब मंगाया हूँ। अभी यहाँ पे खोल के आपको दिखाता हूँ। ओपन करो भी। कंटिन्यू गाड़ी 150 से ज़्यादा किलोमीटर नहीं चलाए। हमारे पास मारुति स्विफ्ट गाड़ी आई है अभी। इसमें पीछे व्हील बेयरिंग का साउंड आ रहा है। इसमें अभी व्हील बेयरिंग चेक करके बताता हूँ। यहाँ अभी व्हील बेयरिंग है, इसमें व्हील बेयरिंग में साउंड आ रहा है। अभी खोल के देखेंगे कैसा है, व्हील बेयरिंग चेंज करेंगे। चलिए यहाँ पे हम ये बेयरिंग खोले हैं। ये व्हील बेयरिंग इसमें बहुत ज़्यादा प्ले है, इसको खोल तो छोटू। अभी हम इसको खोले हैं, इसमें काफ़ी नाइस आ रहा है। पकड़ो छोटू, घुमाओ। फुल इसमें वाइब्रेशन आ रहा है, पूरा साउंड आ रहा है। तभी इसमें हम लोग नया मारुति का व्हील बेयरिंग मंगाएंगे। इसमें बेयरिंग नहीं आता है, इसमें हब आता है, तो हब पूरा चेंज करते हैं। मैं मारुति का जेन्युइन हब मंगाया हूँ। अभी यहाँ पे खोल के आपको दिखाता हूँ। ओपन करो भी। ये मारुति का जेन्युइन हब है। ये हब मैं फिट करके आपको इन्फॉर्मेशन दिखाता हूँ। कभी भी कंटिन्यू गाड़ी 150 से ज़्यादा किलोमीटर नहीं चलाएं। 150 से ज़्यादा चलाने पर क्या होता है, बेयरिंग हिट होता है, बॉल्स बेयरिंग हिट होता है। बॉल्स बेयरिंग हिट होने के बाद अंदर का ग्रीस हिट होता है, उसके बाद बेयरिंग का लाइफ चला जाता है। इसलिए जितना हो, जब भी हो, किसी गाड़ी को 150 किलोमीटर के बाद आप थोड़ा एक 10 मिनट 5 मिनट पी कॉफ़ी को, रिसेस को, कुछ भी खड़ाना है। गाड़ी खड़ाने के बाद भी आपको व्हील बेयरिंग का लाइफ आता है, गाड़ी का लाइफ आता है, कस्टमर को सेफ्टी रहता है। इस सब पर ध्यान देते हुए नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं।